और ध्यान रखना, आज सब है महाराज जी, बस केवल मान पान की भूख है, और है यही मान पान में सब गए, धन वैभव और वंश, नहीं मानो तो देख लो ये रावण हिरण्याकुश कंस। केवल मान पान की चाहती, मुझे कोई पूछ ले, मेरी कोई पूछ ले महाराज, कोई पूछे ना पूछे, ठाकुर जी राजी हो जाए, ठाकुर जी पूछ ले नारायण। इसलिए भगवान ने आज कृपा करी है। सुखदेव भगवान कहते हैं नंद बाबा एकादशी के दिन बिल्कुल निराहार रहते महाराज, आहार भी ग्रहण नहीं करते, और आज भगवान की विशेष उपासना करते हैं, विशिष्ट पूजन करते हैं। आज नंद बाबा को भ्रम हो गया, और अर्धरात्रि में जैसे प्राणनाथ स्नान के लिए गए, इसलिए धर्मशास्त्र कहते हैं अर्धरात्रि में पवित्र सरोवरों में, नदियों में स्नान करना सर्वथा वर्जित है। जैसे ही गए महाराज, तो उनको लगा कि मुझे कहीं भ्रम तो नहीं हो गया। उसी समय महाराज वरुण के दूत नंद बाबा को पकड़कर वरुण लोक में ले गए। एक दो ग्वाला जो उनके संग में गए थे, उन्होंने बाबा को यमुना जी में डुबकी मारते देखा। महाराज डुबकी मारते तो देख लिया, पर निकलते नहीं देखा। उसी समय भ्रम हो गया प्राणनाथ। लाला से जाकर कहते हैं, बोले लाला मोह लगे, बाबा यमुना जी में डूब गए। तुरंत श्री ठाकुर जी कृपा करके प्राणनाथ, भगवान आज जैसे ही कृपा करके प्राणनाथ पहुंचे हैं, ठाकुर जी जैसे ही गए, भगवान आज वरुण लोक से अपने पूज्य पिताजी को लेकर आए। और भगवान कहते हैं, वरुण जी कह रहे हैं प्रभु मैंने वही किया है जो धर्मशास्त्र कहते हैं। शास्त्र कहते हैं अर्धरात्रि में स्नान नहीं करना सरोवर में, तो प्रभु इसलिए मैंने मर्यादा को धारण किया, इसलिए उस मर्यादा के वशीभूत मैं आपके पिताजी। इसलिए आज भगवान ने उनके मनोरथ को पूरा किया है। आगे श्री ठाकुर जी श्रीमद् भागवत में महाराष्ट्र में प्रवेश कर रहे हैं। भैया पूज्यपाद प्रातष्टमणि गुरुदेव भगवान कहते हैं 17 पुराणों का सार जो है वो श्रीमद् भागवत। भागवत का भी सार अगर कुछ है तो दसम स्कंद, और दसम स्कंद का भी सार अगर कुछ है तो रास पंचाध्याय। किन्हीं महापुरुषों ने भागवत पर टीका लिखा है, किसी ने केवल दसम स्कंद पर लिखा है, किन्हीं आचार्यों ने केवल रास पंचाध्याय पर टीका लिखा है, और किन्हीं आचार्यों ने केवल गोपी गीत पर। बोले भाई भागवत का प्राण दसम स्कंद है, और दसम स्कंद का भी जो प्राण है बोले रास पंचाध्यायी। 5 तत्व का ये शरीर है, 5 अध्यायों की रास पंचाध्यायी, और रास पंचाध्यायी का भी जो प्राण है वो गोपी गीत। भगवान के उस दिव्येश्वर स्वरूप का दर्शन करने के बाद सुखदेव भगवान के दिव्य महाराज में प्रवेश करते हैं। और भैया हम और आप भी अपने मन को भगवान के महाराज में समर्पित करें। हे नाथ ये सारा जगत जो है, ये सारा जगत ही रास है। सब परिवार, बच्चे, समाज, रिश्ते, घर जो भी है ये सब ही रास ही है। हम भी सब रास में ही रह रहे। पर एक बात ये कि जिस जगत में हम रह रहे हैं वहां चिपक तो नहीं गए, वहां चिपके वहां चिपक तो नहीं गए, वहां रह रहे हैं। वहां हम महाराज घर में रहे, परिवार में रहे, समाज में रहे, बच्चों में रहे, कहीं भी रहे, पर हमारी आसक्ति तो नहीं बढ़ गई। और जहां आसक्ति अधिक है वहां मान लीजिए मेरे भाई बहन हंडी चिपकने वाली। हाँ ब्राह्मण देवता आप दीपक जलाते हो, कितनी सावधानी से जलाते हो। हंडी उसके ऊपर रख देते हो, हंडी भी रखी है, बीच में दीपक भी रखा है। इतनी सावधानी से है कि हंडी कह रही है तेरे बिना मेरा गुजारा नहीं है, वो कह रही मेरे बिना तू नहीं है। और अगर थोड़ी भी हंडी चिपक जाए तो उसी समय ये क्या है, ये सारा जगत उसी दीपक की भांति जल रहा है, और हम रहे उसमें, बीच में दीपक जल रहा है, चारों तरफ उसमें हंडी रखी है, वो चिपक नहीं रही है। और हमारा जीवन इस हंडी की तरह होना चाहिए कि हम चिपके, हम कहीं चिपक तो नहीं गए।
और इसलिए वेणु गीत गाया। वहां भगवान ने महाराष्ट्र में दर्शन नहीं दिया, दर्शन वहां भी दिया, आज महाराष्ट्र में बुला रहे हैं, पर भगवान जानते हैं वहां ये चिपके थे, यहां चिपके नहीं है महाराज। यहां एकदम महाराज जैसी गति, जैसी एक योगी की गति हो जाती है, वैसी आज ब्रजांगनाएं। ये ब्रजभामाएं कौन है महाराज जी? त्रेता में श्री राम जी दंडकारण्य में भ्रमण कर रहे थे। दंडकारण्य के अनेक संत महापुरुष, अनेक योगेंद्र मुनिंद्र महात्मा भगवान की दिव्याति दिव्य स्वरूप को देखकर कहते थे, प्रभु आपका वर्ण किया करें। भगवान कहते हैं अभी मैं मर्यादा पुरुषोत्तम हूं, पर मैं जब द्वापर में आऊंगा तब तुम गोपी बनकर आओगे और मैं अपने रास मंडल में तुम्हें स्थान दूंगा, मैं अपने रास में तुम्हारे लिए स्थान दूंगा प्राणनाथ। मेरे दिव्य रास में प्रविष्ट हो गए थे। आज भगवान ने जैसे ही महाराज भगवान पीता रात्रि सरदोत फुल मल्लिका वीक्षरन्तो मनश्चक्रे योग माया मुपाश्रिता। महाराज सदर पूर्णिमा की है रात्रि, मल्लिकादिक पुष्पों से सुशोभित हो रही है, चांदनी की शोभा चारों तरफ छिटक रही है। पूर्णिमा तो वैसे भी सुंदर है, पर आज उस पूर्णिमा में भगवान आए, आज उस पूर्णिमा में भगवान आए हैं। आज पूर्णिमा कहती है, बोले वैसे तो ग्रहण लगता है, पर प्रभु आज आप आए तो आज मेरा सौंदर्य, आज शारदीय सौंदर्य को देखकर आज माधव के मन में भी ब्रजभामाओं से विहार करने का संकल्प जाग गया। भगवान को स्मृति हो गई कि मैंने ब्रजभामाओं को उपदेश किया था, और आज